पता है जब हम छोटे हुआ करते थे ना तब ना मैम बोलती थी कि आपको ना अपनी फेवरेट ड्राइंग बनानी है, तो बस मैं एक ही चीज़ बनाती थी और शायद आप लोग भी यही बनाते होंगे। एक पहाड़ बनाती थी, उसमें नदी बनाती थी, नदी के अंदर एक इंसान बनाती थी और ऐसे ही आसपास बहुत सारी बोट्स दिखा देती थी। और फिर पता है क्या होता था, जो पहाड़ होते थे उस पर ग्रीन कलर की घास आ रखी है और वहाँ पे पेड़ पौधे हैं और एक उस सीनरी के अंदर एक घर तो ज़रूर होता था। एक ही होता था, दो नहीं होते थे, मैं एक ही बनाती थी हमेशा, जिसमें एक ही खिड़की और एक ही दरवाज़ा होता था और आसपास बहुत सारी घास होती थी। घास बनाने के बाद फिर याद आया कि हाँ, उसमें तो क्या होता था, एक पेड़ भी होता था, वो भी हरा भरा पेड़, और उसमें मैं मल्टी कलर्स करती थी। एक सन बना दिया, फिर उसमें भी वो जो सन होता था उसकी भी आईज, नोज़ और क्यूट सी स्माइली होती थी और क्लाउड्स भी होते थे। अगर आपने भी ये पेंटिंग बनाई है या फिर ड्राइंग करी है तो आप मुझे मेरे कमेंट बॉक्स में बताएं। और हाँ, मेरी वीडियोज़ को लाइक करना ना भूलें।